बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद। ए नबी मुकर्रम आप फरमा दीजिए वो अल्लाह है जो यक्ता है। अल्लाहु समद। अल्लाह सबसे बेनियाज, सबकी पनाह और सब पर फायक है। लम यलिद वलम यूलद। न उससे कोई पैदा हुआ है और ना ही वो पैदा किया गया है। वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। और ना ही उसका कोई हमसर है।